दोस्तों नमस्कार। आज पूरा देश ऐसी भयानक महामारी से गुजर रहा है। बस इसको चिंताजनक नहीं बनाना है, इस पर ज़्यादा विचार नहीं करना है, ना ही सोचना है। केवल एक काम करना है, श्री कृष्ण का नाम लेना है। हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे हरे, हरे रामा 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 हरे हरे। आप देखिए, एक चमत्कार होगा। ऐसी फीलिंग दिल में आएगी जिससे लगेगा सब कुछ अच्छा हो जाएगा, और निश्चित अच्छा हो जाएगा, निश्चित अच्छा होगा, कोई दो राय नहीं है। प्रभु ही अगर ये संकट देते हैं, वही हमको इस संकट से उबारते भी हैं, हमको निकालेंगे भी, इस संकट से निकालेंगे। मैं आपको अनुभवी चीज बताता हूँ। मुनक्का और एक आता है खाक सीर, जो मेरी माता जी ने बताया। खाक सीर आपको पंसारी की दुकान पे मिलेगा, मुनक्का आपको हर जगह पे मिल सकता है। मुनक्का के बीजों को बाहर निकाल दीजिए और मुनक्का को अच्छी तरह से फैला दीजिए, और खाकसीर में अच्छी तरह से दोनों तरफ लगाकर उसको तवे पर रखकर हल्की सी सिकाई करनी है। एक व्यक्ति को कम से कम 4 से 5 3 टाइम ये चीज़ खानी है, सुबह दोपहर शाम, नाश्ते की तरह। आपकी एफिशिएंसी को बढ़ाएगा, ताकत भी देगा, खांसी को दूर करता है और फीवर को कंट्रोल करता है, बुखार को बहुत ज़्यादा कंट्रोल करता है। आप जो खा रहे हैं खाते रहिए, लेकिन ये आपको उस बुखार से दूर कर देगा, धीरे धीरे दूर कर देगा। खांसी में भी बहुत ज़्यादा आराम देने वाला आता है। अब मैं आपको इसको कैसे बनाते हैं वो मैं आपको बताऊंगा। कृपया इसको आप लोग ज़रूर अपनाएं, कोई नुकसान नहीं है। अगर फ़ायदा नहीं करेगा तो कोई नुकसान भी नहीं करेगा आपको। बहुत ही अच्छी चीज़ है। ठीक है, मैं अब आपको बताता हूँ इसको कैसे तैयार किया जाता है। और चिंता मत करिए, क्योंकि प्रभु ने संकट दिया है और प्रभु ही इससे उबारेंगे। सिर्फ और सिर्फ श्री कृष्ण का नाम लेना है, सुबह शाम दोपहर जब भी आप खाली हो, श्री कृष्ण श्री कृष्ण श्री कृष्ण। इसमें आप देख रहे हैं मुनक्का, ये मुनक्का है। ये किशमिश से अलग होता है, इसलिए किशमिश का उपयोग ना करें, मुनक्के का उपयोग करें। मार्केट में आराम से मिल जाता है। और ख़ास चीज़ है, इसको बोलते हैं खाक सीर। मार्केट में किसी भी पंसारी की दुकान पर आपको मिल जाएगा। थोड़ा सा प्रयास करेंगे, बहुत ही पुरानी, बहुत ही अच्छी चीज़ है खाक सीर। ये खाक सीर है, पोस्ते दाने की तरह होती है, और इसको मुनक्के के साथ मिलाकर खाया जाएगा। कैसे होता है, कैसे करना है इसको तैयार, मैं आपको बताता हूँ। ये मुनक्का है, इस मुनक्के को फाड़ देंगे। फाड़ने के बाद इसमें जो बीज होते हैं उसको निकाल देंगे। ये मुनक्का है, इस मुनक्के को ऐसे फाड़ देंगे। ये इसमें से 1 या 2 बीज ज़रूर निकलते हैं। किशमिश में ऐसा नहीं होता है, छोटी होती है और वो इस तरह से निकलते हैं। ये डार्क ब्राउन होता है, किशमिश ग्रीन होती है। तो मुनक्का को लेकर इस तरह से भी फाड़ दिया और खूब फैला दिया, और फैलाने के बाद ऐसे करके इकट्ठा कर लिया। एक व्यक्ति को कम से कम 5 मुनक्का देना चाहिए। जैसे कि अभी ये कर लिया है, ये 5 मुनक्का ऐसे करके
बीजे को देखिए, बीजे ये है बीज, इसको बीजों को निकाल लेंगे। ये सारे बीज निकल गए, ठीक है। इस तरह से देखिए, ये इसमें से बीज निकल रहे हैं, ये देखिए, ये बीज को निकाल दिया। इस तरह से ये हो गया। अब हम क्या करेंगे, इसको मुनक्के को इसमें डाल देंगे। तो फिंगर से इसको ऐसे दबा दीजिए, फिर इसको पलट के ऐसे दबा दीजिए। जब ये ऐसे हो जाएगा, इसको झाड़ के इसमें देखिए दोनों तरफ लग गया है। फिर इसको तवे पे रख दीजिए। देखिए ये ऐसे करके किया, मुनक्के को लिया, ऐसे डाल दिया, है ना, और इसको फिंगर से दबाया, फिर पलट के फिर दबाया, देखिए दोनों तरफ से लग गया, है ना। फिर इसको तवे पे ऐसे रख दिया। ये फिर इसको तवे पे रख कर हल्की सी आंच दे देनी है, हल्की सी आंच, ताकि ये सिक जाए। इसमें कुछ नहीं करना है, ना दबाना है, बस तवे पे रख दिया, हल्का सा स्लो गैस पर सिक जाए, गरम हो जाए। जब आप देखेंगे तो ये गरम हो जाएगा। अब देखिए ये गरम हो गया। बस यही उस व्यक्ति को एक बार सुबह, एक बार दोपहर में और एक बार शाम को दवाई की तरह दे दीजिए। उसकी खांसी, उसका फीवर 102, 103 जितना भी होगा वो सब कम हो जाएगा। क्योंकि मैंने खुद आजमाया हुआ है और हम चारों लोगों ने लिया। ये हमारी माता जी ने बताया है और बहुत ही पुराना नुस्खा है और बहुत अच्छा है। प्लीज़ इसको सब लोग करें, हम लोगों को बहुत फ़ायदा हुआ है। धन्यवाद। ये देखिए सारे मुनक्के में अच्छी तरह से खाक सीर को लगाकर और तवे पे रख दिया है। अब ये धीरे धीरे सिकाई हो जाएगी। सेकना है, जलाना नहीं है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं करना है। और हर सदस्य को 4 से 5 मुनक्का ज़रूर खिलाना चाहिए। इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी नहीं है, एनर्जी भी देता है और आपकी खांसी, फीवर को कंट्रोल करेगा। आप जो खा रहे हैं दवाइयाँ वो खाते रहिए, उसके आधे घंटे के डिफरेंस पर इसको भी खा सकते हैं, सुबह, दोपहर, शाम।